सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े ख़ूबसूरत अंदाज़ से समझाया यह हदीस है जिसको आपके सहाबी रसूल हज़रत सैद ना अबू हर रज़ी तु ने नक़ल किया है और इमाम बुखारी बुरीारी ने सही बुखारी में ऐसे लाया है दुनिया में इंसान घोड़े पालते हैं आप फरमाया अल घोड़ों की तीन किस्में हैं घोड़े तीन तरह के होते हैं नंबर एक सितर इंसान जब घोड़ा पालता है ये घोड़ा उसके लिए अजर का जरिया भी बनता है उसके लिए अल्लाह की तरफ से सितर और परदा भी है और यही घोड़े का पालना इसके लिए वबाले जान गुनाह भी है अब देख रहे हैं कि अमल एक है इसने घोड़ा पाला मकसद यह था कि मैं इस घोड़े की पुश्त पर सवार हो के जब जरूरत पड़ेगी अल्लाह के रास्ते में जिहाद की तो मैं इसकी पुष्ट पे सवार होकर जिहाद करूंगा अब उसे जो चारा काट के दे रहा है जो पानी उसे पिला रहा है जो उसकी खिदमत कर रहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस घोड़े की खिदमत में चारे का एक एक जर्रा पानी का एक एक कतरा यहाँ तक कि उस घोड़े की जो लीद है और उसका जो पेशाब है वो भी कल मीज़ान अमल में इस आदमी के लिए नेकियों के तौर पे तोला जाएगा क्यों उस सारी मेहनत अल्लाह की खातिर हो रही है ये अमल इस घोड़े के पालने वाले के लिए अमल सालेह बन रहा है नेक अमल बन रहा है इसने घोड़ा पाला अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसके लिए हलाकत और गुनाह है क्यों इसने घोड़ा इसलिए पाला कि मैं इसकी पुष्त पर सवार होकर लोगों के सामने बड़े तकबर से जाऊंगा अपनी मालदारी को जाहिर करूंगा और इसको आज की जबान में यूं समझ लीजिए जिस तरह आज कोई बड़ी कीमती गाड़ी हो करोड़ों रुपए की उस गाड़ी में बैठने वाला किस फखर से तकबर के साथ लोगों को मामूली दर्जे का समझते हुए पास से गुजरता है और उसके दिल में यह ख्याल होता है कि लोग मेरी सवारी को देख के उस पर रश करें और मैं उनके सामने अपनी बड़ाई को जाहिर करूं जो आज कीमती गाड़ी की हैसियत है उस जमाने में घोड़े की हैसियत ये थी नीयत बदल गई घोड़ी की खिदमत ये भी कर रहा है लेकिन इसके लिए उसकी खिदमत वबाल जान बन रही है और तीसरे ने घोड़ा पाला और उसका मकसद न जहाद फ़ी सबील था न उसका मकसद लोगों के सामने अपनी मालदारी और बड़ाई को जाहिर करना और लोगों को हकीर समझना था बस रख दिया ज़रूरत के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसके लिए ये घोड़ा ना ही गुनाह का ज़रिया है ना सवाब का ज़रिया है ना कुछ लेना है ना इसने कुछ देना है